काश मधु सिरप के बारे में बात करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, क्योंकि सिंगल वीडियो मेरी रहती है जिसमें दवाई का ओरिजिनल रेट बताया जाता है। ये काश मधु सिरप रहता है जो कि नेचुरल और देसी दवाई से बना हुआ सिरप रहता है। खांसी, नज़ला, जुकाम, फेफड़े पर जमा हुआ बलगम उसमें 100% आराम करता है। इसका MRP 115 रुपये के आसपास रहता है और हमें 68 रुपये के आसपास आती है। ये दवाई लेने में बहुत ही टेस्टी रहती है, ना कड़वी है, बच्चे और बड़े आराम से ले सकते हैं।